ये उस दिन की फोटो है। अच्छा ये है कोई ऐसी है, ऐसा करना चाहिए। देखा अपन जाना कहीं भी जाना फ्री माइंड रहने का, ऐसा टेंशन नहीं। फ्रेंड लोग भी साथ में मेरे, ऐसा वैसा बहुत हम लोगों ने इतनी मजा। पागल है क्या रे? क्या है? पागल है क्या? क्या है पागल है? भाई मेरी जा उधर जाना। क्या है ये? रुमाल दिखाओ। चल काम कर अपना। अरे पूछ क्या ये क्या पूछना? जाना उधर। दिखाओ 2 मिनट। आंख पे सीख रहे हो। सॉरी भाई। पागल चूती है साला, बहुत पागल चूती है। इधर ही घूमते रहते सब साले। तो मोबाइल खराब कर दिया साला। हम लोग वहाँ घूमने के लिए गए पिकनिक पे। ये पिकनिक में गए थे। ये इसके फोटो देखो। हम लोग तुमको नहीं आए थे दिन। ओ भाई, ओ भाई, ओए भाई, आवाज आ रही देखो। भाई आवाज आ रही देखो। हाँ भाई। क्या ये क्या? भाई थोड़ा तो उधर जाके रहना। कैसे तो भी हो रहा है ना यार। तो उधर जाके करना जो करना है। क्या पागल लड़का है सही में ये। ओ भाई क्या ये क्या? हम लोग दिख नहीं रहे बैठे हो? हम दिख नहीं रहे थे बैठे हो पर? बैठा हुआ वहाँ पे बैठा मैं। तो दिख रहे हमारे सामने, उधर जाना। क्या ये क्या तेरा थूकने था? ठीक है भाई, बैठो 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 भाई बैठो। साला पागल चूतिया। साले ऐसे लोग आते हैं वो मत। ये वीडियो कितना अच्छा है ना। बहुत अच्छा है ये तो। ऐसा वीडियो बहुत अच्छे लगते हैं अपने को। क्या पागल लड़का है ये? भाई ये क्या है? क्या ये भाई? तो ये क्या मतलब क्या कर रहे हो वहाँ पर? बैठ गया ऐसे ही। तो ये उधर जाके बैठो ना। ये क्या कर रही हो? क्या बैठना? वहाँ पे आप बैठे हो तो तो क्या हगने के लिए बैठो क्या हमारे सामने? हाँ नहीं नहीं, तो उधर जाके बैठो ना जो करना है। पहन के कोई हकता है क्या भाई? कुछ अरे भाई तू बैठा ही ऐसा है, जाना उधर जाके बैठना। क्या पसंद कर रहा है हमको? बैठ गए ना भाई। तो उधर जाके बैठ। कब से क्या चल रहा है तुम्हारा? जाओ ना यार। बस क्या भाई बोल रहा यहाँ से क्या कर रहा तू ये? भाई ये हाँ? पानी जल की उधर जाके बैठना। बैठ वहाँ पर। साले पी पा के इधर आया रे लोग। बैठ उधर भाई, बैठना। काम कर अपना, काम कर। उधर बैठ अपना। भाई कुछ काम नहीं इसलिए तो यहाँ पे आके तो बैठ जगह गया। दिखनी जगह देखो। और नहीं ना भाई, जगह ही नहीं। उधर जा, इधर जा, उधर जाके बैठ। लो पानी पियो। अरे नहीं पहना था पहनना। देख चल जाओ, चल जाओ। उधर बीच बीच में आ रहे, जा उधर जाके बैठ। हाँ बैठता भाई मैं। अपना काम करो उधर। करता भाई मैं। बीच में आ रहा है वो। चलेगा भाई। अरे भाई तू समझ में नहीं आ रही क्या? उठा अपनी बोतल, उठा, चल जा उधर। अरे भाई पानी है वो, क्यों क्या फेंक पानी रहे है? हो? चल जा, चल निकल, चल। अरे बाप रे। दिख नहीं रहा हम लोग बैठे यहाँ पर? बैठो ना आप, उधर बैठो। चल जा यहाँ से। यहाँ पे बेंच बैठा हूँ। चोत क्या लगा रखा तूने यहाँ पे? भाई गाली क्यों दे रहे हो? तो क्या लगा रखा? उठा तेरी बोतल, उठा बोतल, चल जा यहाँ से। चलो जाता भाई, बैठो आप। है जो साला पागल। भाई गाली क्यों दे रहे हो? निकल अपना काम कर। भाई ये आपकी बहन है क्या? वहाँ बहन दिख रही है तेरे को? बहन दिख रही मेरी वो? नहीं आप हाँ? बार बार बहन बहन है क्या? बहन है क्या वो मेरी? जा भाई अपना काम कर, काम कर अपना, है ना? मत परेशान करे। वहाँ पे बैठ रहा हूँ। उधर जाके बैठना। वो जगह नहीं क्या? वो जगह दिख रही देखो। मैं वहाँ पे बैठूंगा। आप बैठो वहाँ पे, आपके बाप का काम थोड़ी कर, है, उधर किधर बैठ। भी बैठूंगा मैं। बैठ इधर। इसका वो ज्यादा हो रहा है यार अभी, है ना? क्या क्या लगा कर नहीं है ज्यादा नहीं, सब कम है। भाई। तेरे से बात की क्या? बात की क्या तेरे से? हाँ जाना तो चलो, चल जा अपना काम कर। अरे क्या पागल है लड़का यार ये। यही पे जाना अपना। तो यहाँ क्या समाधि बनाने की है? हाँ बना। हाँ? बना। जाना अपना काम करना उधर। ये मैडम क्यों आई है यहाँ पे? मैडम क्या हो मतलब क्या? तू जाना उधर, जाना नहीं अपना जाऊंगा काम भाई, करना। नहीं क्या ये जाऊंगा। पी के आया क्या? पागल है। पागल है क्या तू? तू पागल है। तू पागल है ना? तू पागल है। पागल हो गए लोगों को पत्थर मार रहा हूँ। उड़ यहाँ से, निकल यहाँ से, उधर बैठ। मैं क्यों उठूं? हाँ मैं क्यों उठूं? जा यार जा। नहीं नहीं, चल जा उधर, चल जा उधर। अरे क्या पागल लड़के आ रही है। मैं नहीं उठूंगा। तू मत उठ, चल अपन उधर चलते। भाई भाई सुनो सुनो। अरे जाना जाना सुनो भाई भाई, 2 अपना। मिनट बैठ बैठ सुनो। बैठ जा, तू भाई, बैठना। आओ ना, आओ 2 भाई मिनट तू आओ। बैठ जा, तू Sorry बैठना भाई, तो। सॉरी आओ। क्या है क्या है? आओ ना आओ। अरे 2 मिनट आओ। क्या आओ, क्या मैडम मतलब क्या जी। अभी क्या था अब तेरा?
आओ हाँ जी। क्या है मतलब? एक्चुअली मैं मजाक कर रहा था आपके साथ। उसके बाजू में हाँ जरा- सॉरी सॉरी क्या है भाई? हाँ। एक्चुअली हम लोग मजाक कर रहे हैं। हाँ क्या मजाक प्रैंक क्या? वीडियो बनाया आपके साथ। ये वो आगे देखो झाड़ियों में, वहाँ पे कैमरा लगा है। हाई करो सर। अरे भाई तो पागल हो गया क्या? ये क्या होता है मतलब? ये फ्रेंड है क्या? ऐसे ही मजाक कर दिया। अरे तो हम लोग हमारा टाइम निकाल के बैठे हैं, हम Sorry लोग भाई, क्या कर sorry, रहे हैं? sorry मतलब भाई, ये sorry, आंख पे तू ही थूक रहा है, ये कर रहा है, मतलब ये क्या है? ऐसे ही प्रैंक निकाला बस। अरे तो भाई कुछ मजाक आंख किया, पे थोड़ा थूकना सा आपका वूकना- entertainment- अरे कोई लोग सीरियस हो entertainment जाते हैं करने भाई की इसमें। सॉरी कोई नहीं यार। कोई बात नहीं, अभी सीरियस होके बहुत सारी गालियां भी खा चुका अरे गालियाँ खा रही कि तो आंख पे थूक रहा है, Sorry भाई, छींक रहा है पूरा आंख। ये देख क्या है सॉरी ये? भाई, सॉरी मैम, सॉरी। चलो डाल दूं वीडियो? हाँ डाल दो, पक्का? पक्का डाल दो। ओके, थैंक यू। ओके